जय श्री राम। केसरी योग में आपका स्वागत है। आजकल महानगरों में इतना प्रदूषण है कि सांस लेना बहुत ही मुश्किल हो रहा है। प्रदूषण का ज़बरदस्त अटैक है। तो हम इस प्रदूषण के अगेंस्ट क्या कर सकते हैं जिससे कि हमारे ऊपर इसके दुष्प्रभाव न पड़े। इसके लिए हमें अपने इर्द गिर्द एक सुरक्षा घेरा, एक सुरक्षा चक्र बनाना पड़ेगा और वो घेरा बनेगा योग से। तो हम प्रदूषण का तो कुछ नहीं कर पाते हैं, इसलिए हमें उसके अगेंस्ट अपने आप को सुरक्षित करने के लिए कुछ योगाभ्यास और कुछ शारीरिक एक्टिविटीज़ ज़रूर करनी चाहिए जिससे हम प्रदूषण से होने वाले दुष्प्रभाव से बच सकते हैं। इसके अलावा आप अनुलोम विलोम प्राणायाम करना है आपको, भस्त्रिका प्राणायाम और कपालभाति प्राणायाम। पिछली वीडियो में मैंने भस्त्रिका अच्छा पूरी जानकारी दिया है कैसे करना है, इसलिए भस्त्रिका के बारे में वो आपको लिंक दे देंगे किस तरह से भस्त्रिका को करना है। और बहुत ही अच्छा अभ्यास है, बहुत ही अच्छा प्राणायाम है इस पॉल्यूशन से बचने के लिए और अपने आप को सेफ रखने के लिए, अपने लंग्स को सेफ रखने के लिए और अपने इम्यून सिस्टम को बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छा अभ्यास भस्त्रिका प्राणायाम है। इसके अलावा कपालभाति प्राणायाम मैं थोड़ा बहुत अभ्यास आपको दिखाऊंगा, बाकी आप जो है आपको हम लिंक दे देंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो आप किसी भी आसन में बैठ सकते हैं, पद्मासन में या सिद्धासन में, या किसी के पैरों में घुटनों में दिक्कत है तो वो जो है कुर्सी में, चेयर में, बेड में बैठ के पैर लटका के भी कर सकता है। इस तरह से आप बैठे हुए हैं, कमर गर्दन सीधी रहनी चाहिए। तो यहाँ से आप करें प्राणायाम मुद्रा और इसे जो है ज्ञान मुद्रा। देखिए कैसे करते हैं। बाएं नासिका से धीरे धीरे श्वास भरें, बाएं नासिका से बंद, दाएं नासिका से अंगूठा हटाते हुए धीरे धीरे श्वास बाहर, दाएं नासिका से श्वास भरें, अंगूठे से दाएं नासिका बंद करें, बाएं नासिका से अनामिका अंगुली हटाते हुए धीरे धीरे श्वास बाहर। आवृत्तियों को दोहराएं। इस तरह से करते जाना है, बहुत स्लो करना है, जल्दीबाजी नहीं करनी है, मतलब इतने धीरे कि खुद को भी आवाज़ न सुना दे और कंसंट्रेशन के साथ करें। ध्यान हमारा श्वास पर हो और मूल बंध हमारा लगा हुआ होना चाहिए, ये आप करें। इसके बाद आप करेंगे भस्त्रिका प्राणायाम। एक वीडियो डाल रखी, इससे जस्ट पहले वाली, ऐसे लिंक भी दे देंगे। एक और प्राणायाम है कपालभाति प्राणायाम, और कपालभाति प्राणायाम भी आप करते हैं तो आप जो है पॉल्यूशन से होने वाले दुष्प्रभाव से आप बच सकते हैं, अपने लंग्स को सेफ रख सकते हैं, अपने पूरे ENT सिस्टम को सेफ रख सकते हैं। देखिए करते कैसे, दोनों हाथ इस तरह से आप घुटने पर रखेंगे, कमर गर्दन, कोई भी प्राणायाम करते हैं तो कमर गर्दन आपकी सीधी रहनी चाहिए। इस तरह से आप घुटनों में आपके हाथ हैं, मूल बंध लगा हुआ। निष्कासन अंगों को ऊपर की तरफ खींचने को मूल बंध कहते हैं। और अब जो है शक्ति के साथ जो है नासिका से श्वास को बाहर छोड़ना है, अंदर सांस लेने में ध्यान नहीं देना है, वो अपने आप ही ऑटोमेटिक ही आ जाएगी। आपको शक्ति के साथ श्वास को बाहर छोड़ना है। देखिए कैसे करते हैं। इस तरह से भी आप मुद्रा बना सकते हैं। अंत में जो है श्वास को बाहर छोड़ना है, अधिक से अधिक बाहर छोड़ करके बाह्य कुंभक, श्वास बाहर है,
तीनों मून बंद रखा हुआ, नाभि को थोड़ा पिचकाना है और कंठ भी थोड़ा नीचे को दबाना है और पाय कुंभक, श्वास को बाहर छोड़ के होल्ड करना है। और श्वास भरेंगे और श्वास अंदर भर के आंतरिक कुंभक, अंदर श्वास भर करके होल्ड करना है। यहाँ पर आप जलंधर बंद लगा देंगे और मूल बंद भी लगा हुआ आपका। ये है कपालभाति प्राणायाम। कम से कम 5 मिनट जरूर करना है और वैसे तो 15 मिनट कर सकते हैं, लेकिन 15 मिनट करें तो ज़्यादा बढ़िया है, लेकिन 5 मिनट भी करते हैं तो 5 मिनट में जो आपके 300 स्टॉक हो जाएंगे। 300 बार आप जो है श्वास को शक्ति के साथ बाहर छोड़ेंगे। 1 मिनट में 60 बार आप छोड़ते हैं जनरली कपालभाति में। तो आप अगर 5 मिनट भी करते हैं तो आप जो है इस तरह से पॉल्यूशन से होने वाले दुष्प्रभाव से आप सेफ रह सकते हैं और अपने लंग्स और अपने गले को आप और आइज़ को और अपने चेहरे को पॉल्यूशन से होने वाले दुष्प्रभाव से आप बच सकते हैं। एक और एक्सरसाइज मैं बता रहा हूँ, इस तरह से आएंगे आप वज्रासन में, और ये बहुत ही अच्छा अभ्यास है। अगर आपको योगाभ्यास करने का टाइम मिला, योग करने का टाइम नहीं मिला, आसन करने का टाइम नहीं मिला, प्राणायाम का भी टाइम नहीं मिला, तो आप 5-7 मिनट निकाल करके जो अभ्यास मैं बताने जा रहा हूँ ये अभ्यास ज़रूर करें और अपने आप को स्वस्थ रखें और अपने लंग्स को, अपने फेफड़ों को मजबूत रखें, अपने गले को स्वस्थ रखें। और गले में खराश और कई सारे विकार जो होते हैं सर्दियों में और आजकल इस पॉल्यूशन में, तो बहुत अच्छा अभ्यास है पॉल्यूशन के अगेंस्ट संघर्ष में। देखिए कैसे करें। इस तरह से वज्रासन में बैठें। जब आप हाथ ऊपर ले जाएंगे तो खुलेंगे इस तरह से हथेली, और जब बंद करेंगे तो इस तरह से अंगूठा अंदर रहेगा और मुट्ठियाँ बंद हो जाएंगी। श्वास भरते हुए ऊपर करने हाथ और श्वास छोड़ते हुए नीचे। देखिए कैसे करते हैं। ये आपको अभ्यास करना है और 15 की काउंटिंग में करना है। आप 15 की काउंटिंग करेंगे, एक बार फिर थोड़ा सा रुक जाएंगे और जब श्वासें सामान्य हो जाएंगे दोबारा करेंगे। तो इस तरह से आपके 15-15 के काउंटिंग में 3 बार करेंगे। 3 सेट करने हैं, कम से कम 3 सेट, 5 भी कर सकते हैं, 3 सेट जरूर करें। और जो भी विकार हैं इस पॉल्यूशन से हो रहे हैं, दिक्कतें हैं, गले में दर्द हो रहा, खांसी, जुकाम, नज़ला, इन सब के लिए भी है ये सब के लिए बहुत ही अच्छा एक अभ्यास है, बहुत अच्छा ये अच्छा प्राणायाम है। और ज़्यादा सर्दियों में कम से कम और ज़्यादा अभ्यास करने का और ज़्यादा प्राणायाम करने का, योगासन करने का टाइम नहीं मिलता है, तो इसको ज़रूर करें और अपने आप को पॉल्यूशन से और सर्दी, खांसी, जुकाम, नज़ला, इन सब चीज़ों से और गले की खराश, इन सब चीज़ों से खुद को सेफ रखें, स्वस्थ रखें। ये वीडियो आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। जो लोग चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी के साथ ही मैं केसरी प्रसाद भट्ट इजाज़त देता हूँ। जय श्री राम। योग करें, स्वस्थ रहें।